हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? होप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये 25 मई का शाम का वीडियो है। यहाँ हम लोग सब जा रहे थे हमारा फार्म हाउस। बगीचे में मेरे पापा जी ने बहुत आम, लीची, मतलब सब तरह के फ्रूट्स के पेड़ लगा के रखे। यहाँ मैं टेस्ट कर रही हूँ इसकी गहराई, और आपको भी दिखाने के लिए मैं इसमें एक पत्थर डाल रही हूँ। देखिए दिखा, पानी है इसमें, थोड़ा सा गंदा है बिकॉज को कवर करके नहीं रखा है। और ये है रास्ता जाने के लिए। पीछे से एक दीदी है, वो बुला रही थी कि रुको रुको, मैं भी जाऊंगी साथ में तुम्हारे। तो वो भी आ रही है, और मेरी मौसी सास है हम लोग के साथ, और मेरी ननद, उसके बच्चे, मेरे बच्चे, और जो जो मुझे रास्ते में मिल रहा था मैं सबको साथ में लेके चल रही थी कि चलिए चलिए हम लोग बाड़ी जा रहे साथ में। और मैं बहुत दिन बाद आती हूँ ना, तो सबको अच्छा लगता है, सब आते हैं मुझसे मिलने। और वो दिख रहा है, वो है मेरे काका ससुर का पोल्ट्री फार्म हाउस। वहाँ उन्होंने मुर्गी रखते हैं। और ये है हमारा बगीचा, फार्म हाउस। यहाँ अभी बाउंड्री नहीं किया हुआ है, यही बैम्बू से इसको घेराव किया हुआ है, तार उर से बांधा हुआ है। और अंदर आपको वैरायटीज़ ऑफ ट्रीज़ मिलेंगे। अंदर एक कुआं भी है, मेरे ससुर जी ने कुआं भी कुड़वाया था, कुआं भी है। चलते हैं अंदर, ठीक है, लेट्स गेट कंटिन्यूड। वहाँ मुर्गी फार्म में मेरे पापा जी, काका ससुर सब बैठे हुए हैं। वहाँ मुझे बुलाया जा रहा है, तो मैं वहाँ जा रही हूँ। और ये आ रही है मेरी छोटी देवरानी। इनका लव मैरिज हुआ है, इन दोनों का, देवर देवरानी का। मैं इनका स्टोरी आपके साथ बाद में शेयर करूँगी। तो अभी मेरे काका ससुर जी मुझे बुला रहे हैं, मैं उनसे थोड़ा मिल के आती हूँ और आपको उनकी मुर्गी फार्म को भी दिखाती हूँ, ठीक है। और मेरे देवर देवरानी का जो उन्होंने घर यहाँ बना के अभी रह रहे हैं, उनके घर और मुर्गी फार्म का मैं आप लोग को एक छोटा सा टूर करवाती हूँ। फिर हम लोग चलेंगे हमारे बाड़ी, और मैं आपको छोटे छोटे पेड़ दिखाती हूँ वहाँ जाके, ठीक है। ये राहुल बनाया, गरीब गरीब का घर। ये तुम्हारा मुर्गी फार्म है। यहाँ ये शर्मा रहा था मेरा देवर, बिकॉज इसने पहले बोला मुझे कि चलिए गरीब का घर, आपको गरीब का घर दिखाते हैं। इसी को मैं चिढ़ा रही थी, ये है गरीब का घर और गरीब का मुर्गी फार्म। देख सकते हैं यहाँ इन्होंने बहुत सारी मुर्गी छोड़ी हुई है, जो बहुत सेफ है। इनमें भी कोई तरह की कुछ प्रॉब्लम नहीं है, और नहीं होनी भी नहीं चाहिए। बहुत मेहनत करता है ये, मेहनत करके अपनी लाइफ को स्ट्रगल कर रहा है ये भी लड़का। और ये इसका रूम जो इसने डेकोरेट करके रखा है, और आप देख सकते हैं कि कितना शर्मा आ रहा है वीडियो के सामने, कैमरा कॉन्शियस है। और ये है इसका रूम, छोटू सा टूर। ये यहाँ लाइट जला रहा है मेरे लिए कि भाभी रुकिए, लाइट जला देता हूँ तो आपको थोड़ा दिखेगा। और आप समझ ही सकते हैं, बगीचे के पास घर है, फार्म हाउस टाइप का, तो यहाँ मच्छर कितने होंगे, इसीलिए ये मॉस्किटो कर्टन कभी खुलता ही नहीं है। राहुल बट किचन, हाँ
मेहनत करेगा तो करवे करेगा नहीं। मेहनत नहीं करेगा तो कहाँ मिलेगा 2 पैसा। 1500 छूट जाएगा बस। तो 10 या 30,000 रुपया आएगा तो खा पी के रोज माने 1,000 से कितना खाएगा। चलिए फोटो लीजिए, हमरा भी गाड़ी में बैठल है। हाँ चलिए, नहीं आया और करिए थोड़ा। हाँ ठीक है, चलिए फोटो लीजिए, हमरा भी गाड़ी में बैठल है। हाँ चलिए, नहीं आया और करिए थोड़ा। हाँ ठीक है। पापा का नया गाड़ी इस पे आ जाए वोट दे।
चलिए चलिए बोलो जय महाकाल, नमो नमो करो। टमाटर, ये है मैगी, ये कढ़ाई में आलू, तवा इसको गरम हो गया। उसके बाद मसाला डालेंगे, उसके बाद डालेंगे मैगी मसाला। तुम रोटी पका, हमारे मत करो। अमन्ना, रोटी पकाना नहीं आता। काहे नहीं आता? हाँ? हमारा आता है रोटी बनाने? हल्का सा पानी डालेंगे, ये जलना। ये टमाटर जो अच्छे से भून आ गया, अब उसके बाद हम लोग पानी डालेंगे। ये गरम पानी है। मिलेगा, वेट 2 minutes, स्माइल। सो यहाँ अब रात में मैं आ चुकी हूँ अपनी एक और मौसी सास के घर, जो मेरी सास की बहन है और उनकी गोतनी भी है। तो ये उनका लड़का है और ये इन्होंने नया घर बनाया है, तो उनका भी होम टूर करने में आई हूँ। सो मैं सोची आपको भी करवा देती हूँ। और मौसी का ही वो सब गाय था। ये देख रहे हैं इनका पार्किंग एरिया है, ये छत जाने का रास्ता है, वहाँ मेन एंट्रेंस है। सो यहाँ हम लोग सब बच्चों के साथ जा रहे हैं छत। सीढ़ी पे बैठा रहे ना ग्रेनाइट। इधर रेलिंग बैठा है, ये स्टील वाला। हाँ, रेलिंग बैठा है। ये सब क्या बैठा रहे? टाइल्स है ये। हाँ, ये देखिए क्या कर लगा दे। ये ऑफिस बना है। ये सामने ऑफिस है। रूम में सफेद है। काम कर वो रूम को उधर ले लिए ना, उधर जितना पहले का रूम सब था। पहले आप लोग का दो रूम नहीं था आप लोग का? बालकनी आप लोग का रूम कैसे है? खाने के लिए बना डाइनिंग टेबल है, बेसिंग का सिस्टम छोड़ दिए।
ये रूम है हॉल ये बाहर के सोफा पर टीवी में हमारा है और 3 बेडरूम बना मैंने कि एक बार नहीं ये गेस्ट रूम को बना दिए ना, कोई आया गया ये एक बार नहीं बना था, आधा बना उसमें वही कलम पर उठ गया था ना। तो ये मास्टर बेडरूम एक हो गया, किचन भी बड़ा है। ये वो बेडरूम और ये वो किचन ठीक है, बड़ा बड़ा है। है किचन ठीक है, बड़ा है। उधर नहीं चढ़ो, कब का है ये? टाइल्स का बैठा है। पानी नहीं दीजिएगा। पानी दे इधर बालकनी छोड़े। ये तो रास्ता है इधर, इधर रास्ता है ठीक है। इधर रोड है, हाँ रोड है सुंदर दिखेगा। सभी सब में डिजाइन बनवा दिए हैं, जैसे बीट निकलवाए हैं ना, हाँ। पूरा पाँच से इंच बढ़िया की। दिखता है सब। रोड तो बोले यार कि बोले मम्मी ऐसे छे खाली ये तो बोली तेरा ठीक है करे। हां कहां है गनु? वो सोना छुपने उसका सबसे नया बना देखो मिष्टी टेस्टी है वाह अरे पागल और बेटा ना मोबाइल ऐसा ना हां दम में देखे की बोल दिया सारा को अब पढ़ गए नहीं कोनो नहीं ना ट्यूशन जा रहा ना कोनो को यहाँ रख के ठीक है। स्कूल दी छे ना। हाँ स्कूल दिए थे।